तो गाइस यार ये है अभी मेरी नॉर्मल आवाज़ जिससे आप क्लियरली सुन सकते हैं। और गाइस अब देखना मैजिक। तो गाइस यार ये है आवाज बदलने की निंजा टेक्निक। तो गाइस यार इस सिलेंडर के अंदर थी हीलियम गैस और हीलियम गैस हवा से 6 गुना ज्यादा हल्की होती है। इसी वजह से मेरी जो आवाज है वो इस तरीके से बदल गई है। है ना गाइस, काफी कमाल। और इसका असर कुछ देर रहेगा और उसके बाद मेरी आवाज बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी। ये